हिमाचल में एक हफ्ते बाद आज से मौसम फिर करवट बदलने जा रहा है। 21 फरवरी तक प्रदेश के कई क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी का पूर्वानुमान है, जबकि 2 दिन 18 और 19 फरवरी को मौसम विभाग ने भारी बारिश और बर्फबारी की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार आज से अगले 6 दिनों तक प्रदेश के विभिन्न इलाकों में बारिश और बर्फबारी होगी। 18 और 19 फरवरी को सूबे के कई क्षेत्रों में भारी बारिश बर्फबारी की चेतावनी है। पश्चिमी हलचल के कारण लगातार मौसम खराब रहने से प्रदेश में एक बार फिर से ठंड बढ़ने की उम्मीद है। खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे फेसबुक पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।